आज पेंच में तो टाइगर दिख के मजा ही आ गया। हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्ण। तो हम लोग सुबह सुबह निकल गए पेंच गेट के लिए, जो कि यहाँ पे बहुत क्राउड था, तो मेरी टिकट भी कंफर्म हो गई थी क्योंकि मैं सिंगल गया था। फाइनली हम लोग निकल गए अंदर जंगल के लिए। तो जाते ही हमको बहुत सारे हरिन दिखे और नीलगाय दिखी, देन उसके बाद जंगली डॉग दिखा। और थोड़े दूर में हमारे को गार्ड भैया रुकने बोले क्योंकि वहाँ पे टाइगर की कॉलिंग हो रही थी। तो देखो यहाँ से धीरे धीरे टाइगर एंट्री कर रहा था, जो कि बहुत ही प्यारा दिख रहा था यार। उसको लाइव देखने में तो इतना मज़ा आ रहा था कि क्या बताओ आप लोगों को। और थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए हम लोग पहुँच गए रेस्ट आउट। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कॉस्ट्यूम वॉस्ट्यूम खरीदा हो। ये देखो जैकेट किस टाइप से लग रहा है मुझे बताइएगा कमेंट करके। थोड़ी ही दूर में हमको बोर का बहुत बड़ा झुंड दिखा। और सच में यार नेचर को मॉर्निंग में एक्सप्लोर करने का जो मज़ा था ना, जो ठंडी ठंडी हवा है और सन तो वहाँ से निकल रहा है झाड़ के अंदर से, देन उसके बाद तालाब का व्यूज़, वाओ। देन उसके बाद थोड़ी हमको भूख लगी थी तो हम लोग पहुँच गए यहाँ पे नाश्ता करने के, जो यहाँ का फेमस है आलू बोंडा। और लास्ट में हाथी दिखने के बाद हम लोग निकल गए बाहर। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय वीडियो गाइज।